Okay, students, welcome back. We were dealing with the chapter, the fundamental unit of life. Fundamental unit of life wale chapter mein, we were going to do nucleus. Nucleus is our today's topic. So let me write nucleus. Basic introduction about nucleus humne kal kar li thi, that nucleus is a double membraned brain of the cell which is performing all the functions and regulating all the functions of the cell. So let me draw the structure of the nucleus. Today our topic will be the structure of the nucleus. Then we are going to do what is protoplasm, and then introduction to karyokinesis. So structure of the nucleus. As I told you that there are two types of nucleuses. The first kind of nucleus is the prokaryotic nucleus, and the next kind of nucleus is the eukaryotic or true nucleus. A true nucleus is having double membrane around itself. These membranes are known as the nuclear membranes. It is having a dark stained part in itself, and this part is known as the nucleolus. Then the fluid filled space inside the nucleus is known as the nucleoplasm, and the two membranes are porous. They are having pores for transportation, and these are known as nuclear pores. So these are two double membrane which are known as the nuclear membranes. A darkly stained part is known as nucleolus. This is the nucleoplasm. The fluid inside the nucleus is known as the nucleoplasm. Now what is the function of this pores? As you know that nucleus has porous surfaced membranes. The function of these porous surfaced membranes is transportation between cytoplasm and nucleus. Now, what is nucleolus? Nucleus ki definition humne kal kar li thi, that nucleus is a double membrane bound central organelle that controls all the functions of the cell. That's why nucleus is also known as the brain of the cell. What is the function of all the parts of the nucleus? First is the nuclear membrane. What is the function of nuclear membrane? Transportation between cytoplasm and nucleoplasm. Next is nucleolus. Okay. Nucleolus is the main part of the nucleus, consisting of the genetic material. What is genetic material? Genetic materials mean that has genetic information. Nucleolus is composed of chromatin fibers.
basically this nucleus is a darkly stained body, but the nucleolus, the part nucleolus, is more darkly, even more darkly stained than the nucleus. So ये जो nucleolus होता है, it is composed of the chromatin fibers. ये जो है chromatin fibers का बना है. And what are chromatin fibers? The DNA. DNA क्या है? Genetic material of human beings. सपोज करो किसी साइंटिस्ट ने क्या किया, अपना सारा काम एक रोबोट बनाने का, उसने कोडिंग करके अपनी पेन ड्राइव में या किसी भी चिप में स्टोर करके रख लिया और अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में रख दिया उसको. तो दैट इज बेसिकली द इंफॉर्मेशन कंटेनिंग. तो वैसे ही हमारा डीएनए है. डीएनए इज द जेनेटिक मटीरियल. इसमें सारे कोड्स हैं जो एक ह्यूमन बींग को बनाते हैं. डॉग में जो जेनेटिक मटेरियल है उसमें सारे कोड्स हैं जो एक डॉग को बनाते हैं. ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स. दैट्स व्हाई इट इज नोन एज द जेनेटिक मटेरियल. दैट्स व्हाई जेनेटिक मटेरियल है, इट इज हेरिडेटरी मटेरियल. इट इज पास्ड फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन. एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन पास करती है ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन. बेसिकली दिस इज द कंसेप्ट. सो जो डीएनए है दैट इज द जेनेटिक मटीरियल ऑफ ह्यूमन बींग्स एंड इट कंसिस्ट ऑफ द हेरिडेटरी मटीरियल. व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ डीएनए? दैट इज डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड. ये जो न्यूक्लियोलस है, न्यूक्लियस को अगर मैं बड़ा करके, बहुत बड़ा करके दिखाऊं, इट इज कंपोज्ड ऑफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स और द फाइबर्स. दिस इज द डीएनए. अगर इस स्ट्रक्चर को मैं ड्रॉ करूं, this is the DNA. The part of the DNA is known as gene. Gene is the functional part of the DNA. That codes for a character. किसी भी कैरेक्टर को कोड करता है. उस फंक्शनल पार्ट ऑफ डीएनए को हम क्या बोलते हैं? जीन. फॉर एग्जांपल आई कलर या हाइट. आई कलर, हेयर कलर. सो दैट वाज ऑल अबाउट दैट आई टोल्ड यू अबाउट द क्रोमैटिन फाइबर्स. क्रोमैटिन फाइबर्स आर बेसिकली the DNA that is lying in the uncoiled form. The DNA lying in the uncoiled form. Coiling नहीं है, ये thread like structures ऐसे ही पड़े हैं. ठीक है, इसको मैंने जब आपको डिटेल में दिखाया कि ये एक स्ट्रक्चर ऐसे दिखता है और इसका जो एक पार्ट है, फंक्शनल जो वर्किंग पार्ट है इसका, दिस इज नोन एज द जीन. ओके, जीन में कुछ भी हो सकता है. इसीलिए जो बच्चे होते हैं उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं पेरेंट्स के ऊपर जाते हैं, बिकॉज उसका ये जो सिंगल, दिस सिंगल पार्ट इज इनहेरिटेड फ्रॉम फादर एंड दिस वन इज इनहेरिटेड फ्रॉम मदर. पता नहीं होता कि कौन सा एक्सप्रेस हो जाए. अब देखो, हर जीन के दो होते हैं, दो पार्ट्स होते हैं, दो एलील्स होते हैं. बेसिकली दैट इज, आई एम जस्ट प्रोवाइडिंग यू इंफॉर्मेशन. इंफॉर्मेशन के लिए ये चीज मैं आपको बता रही हूँ. सपोज करो कि एक बच्चा है,
उसके मदर के बाल ब्राउन कलर्ड हैं, उसके फादर के बाल ब्लैक कलर्ड हैं। बच्चे के बाल कैसे होंगे? इट विल डिपेंड अपॉन कि बच्चे में कौन सा जीन एक्सप्रेस हो रहा है, मदर वाला या फादर वाला। जीन्स बच्चे के अंदर दोनों होंगे, ब्राउन वाला भी होगा एंड ब्लैक वाला भी होगा, बट एक्सप्रेस कोई एक ही करेगा। दैट इज बेसिकली द थिंग दैट इज एग्जिबिटेड। उसके पास है दोनों, हो सकता है कि बच्चा जो है अपने फादर वाला कलर एग्जिबिट कर ले, लेकिन बच्चे का जो बच्चा है वो अपने ग्रैंड फादर वाला कलर एग्जिबिट एक्सप्रेस कर लेगा। ठीक है, सो इट डिपेंड्स। दैट वॉज ऑल अबाउट द डेफिनेशन ऑफ क्रोमेटिन फाइबर्स एंड द डेफिनेशन ऑफ डीएनए। डीएनए की फुल फॉर्म है डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। इट इज द जेनेटिक मटीरियल ऑफ ह्यूमन बींग्स। इट इज द हेरिडेटरी मटीरियल। बेसिकली इट कंटेन्स ऑल द इंफॉर्मेशन, इट कंटेन्स ऑल द इंफॉर्मेशन फॉर द ह्यूमन बींग, फॉर एन ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म के उसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन है दैट इज इंक्लूडेड इन द डीएनए। एंड डीएनए का जो फंक्शनल पार्ट है उसको क्या बोलते हैं? जीन। और एक जीन के हमारे पास दो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। ओके, नाउ अवर नेक्स्ट टर्म कम्स इन टू एग्जिस्टेंस। वो क्या टर्म है? ड्यूरिंग सेल डिविजन, ड्यूरिंग सेल डिविजन द क्रोमैटिन फाइबर कंडेंस टू फॉर्म द क्रोमोसोम्स। न्यूक्लियोलस के अंदर, हमें न्यूक्लियस के अंदर बेसिकली क्रोमोसोम्स दिखेंगे। व्हाट आर क्रोमोसोम्स? During cell division, the chromatin fibers condense to form क्रोमोसोम्स। बेसिकली क्रोमोसोम इज नथिंग बट द कंडेंस्ड एक्स शेप्ड, द शेप ऑफ क्रोमोसोम इज फिक्स्ड एंड इट इज एक्स शेप्ड। कंडेंस्ड टू फॉर्म क्रोमोसोम, क्रोमोसोम्स आर नथिंग बट कंडेंस्ड क्रोमेटिन फाइबर्स। डिवीजन के टाइम ये कंडेंस क्यों हो जाते हैं? सेल डिवीजन के टाइम ये क्यों कंडेंस होते हैं? सेल डिवीजन आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे तब आपको पता चलेगा कि वो डुप्लीकेशन होती है, हर एक क्रोमोसोम की डुप्लीकेशन होती है जब एक सेल डिवाइड करता है, ताकि उस सेल में हर एक क्रोमोसोम इक्वली जाए। दैट्स व्हाई जो सारा क्रोमेटिन मटीरियल है हमारा एक अरेंज्ड, प्रॉपर अरेंज्ड फॉर्म में हो जाता है, सो दैट प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो। और जब एक बार सेल डिवीजन होगी वो सारे जो कंडेंस्ड क्रोमैटिन फाइबर्स हैं वो फिर से अनकॉइल हो जाते हैं, अनकॉइल होके थ्रेड फॉर्म्स में फिर से मिलते हैं। बेसिकली सेल डिवीजन को पढ़ना है, क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर को पढ़ना है, तो हम सेल डिवीजन के टाइम पे ही पढ़ सकते हैं। सो दैट वॉज ऑल अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियस, द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियोलस। नाउ न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म में से हमारे पास तीन चीजें आती हैं। न्यूक्लियोप्लाज्म की अगर मैं बात करूं, वी हैव टू टॉक अबाउट थ्री थिंग्स। द फर्स्ट थिंग इज न्यूक्लियोप्लाज्म साइटोप्लाज्म प्रोटोप्लाज्म। फ्लूइड फिल्ड स्पेस इनसाइड द न्यूक्लियस, fluid filled space in nucleus, this is known as nucleoplasm. The fluid of the cyto, the fluid of the cell is known as cytoplasm. Cytoplasm to hum karne wale, hamara next topic hai jo nucleus ke baad cytoplasm hi hai. And protoplasm,
Protoplasm is nucleoplasm plus cytoplasm. This is a cell. Cell के अंदर ये nucleus है, double membraned nucleus. Nucleus के अंदर nucleoplasm है. सेल की लेबलिंग करूंगी मैं. दिस इज न्यूक्लियोप्लाज्म, दिस इज साइटोप्लाज्म. दिस इज प्रोटोप्लाज्म. प्रोटोप्लाज्म के अंदर हम न्यूक्लियोप्लाज्म भी लेते हैं और साइटोप्लाज्म भी लेते हैं. न्यूक्लियोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में डिफरेंस क्या होता है? कंसिस्टेंसी का डिफरेंस होता है. बिकॉज न्यूक्लियोप्लाज्म इज द फ्लूइड पार्ट ऑफ द न्यूक्लियस एंड द साइटोप्लाज्म इज द फ्लूइड पार्ट ऑफ द सेल. कंसिस्टेंसी का, फंक्शंस का, एंजाइम्स का, थोड़े कॉन्स्टिट्यूएंट्स का डिफरेंस होता है. बट इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रोटोप्लाज्म, वी आर टॉकिंग अबाउट द न्यूक्लियोप्लाज्म एज वेल एज द साइटोप्लाज्म. नाउ इससे आपको थोड़े से न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल फॉर्मूलाज आते हैं एंड दे आर let me indicate cytoplasm with C, protoplasm with P, nucleoplasm with N. cytoplasm is equals to P minus N. protoplasm is equals to C plus N and nucleoplasm is equals to P माइनस C. साइटोप्लाज्म में हमारे प्रोटोप्लाज्म में से न्यूक्लियोप्लाज्म माइनस किया जाता है. मतलब दिस इज द सेल एंड दिस इज द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस के अंदर जो फ्लूइड है इसको काउंट ना करके बाकी जो साइटोप्लाज्म है उसको काउंट कर लेते हैं. ठीक है, रेड वाला पार्ट है दिस इज द साइटोप्लाज्म, ब्लैक वाला पार्ट है दिस इज द प्रोटोप्लाज्म. एंड अगर हम रेड एज वेल एज ब्लैक वाले पार्ट की बात कर रहे हैं तो प्रोटोप्लाज्म. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट टू अंडरस्टैंड. इसके बेस पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत से क्वेश्चन आते हैं एंड थ्योरेटिकल में भी आपको डेफिनेशन आ सकती है. वॉट इज न्यूक्लियोप्लाज्म, वॉट इज साइटोप्लाज्म and what is protoplasm, how is it different from cytoplasm. ठीक है, तो आपने क्या लिखना है? protoplasm में nucleoplasm, cytoplasm दोनों constituents को read किया जाता है, catch किया जाता है. but in the cytoplasm we are only talking about the fluid outside the nucleus and nucleoplasm is not included in it. okay, so this was all about the part. नाउ कैरियोकाइनेसिस. कैरियोकाइनेसिस का मतलब क्या है? मैंने आपको बताया था कि न्यूक्लियस है जो बेसिकली, न्यूक्लियस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द सेल और वी कैन से इट इज द ब्रेन ऑफ द सेल. न्यूक्लियस इज द ब्रेन ऑफ द सेल, सो इट प्लेज एन इंपॉर्टेंट पार्ट इन द सेलुलर रिप्रोडक्शन. सेलुलर रिप्रोडक्शन में फर्स्ट न्यूक्लियस डिवाइड्स एंड देन साइटोप्लाज्म और द होल सेल इज डिवाइडेड इनटू two daughter cells or four daughter cells. अब देखो, अगर हमारी बॉडी में कोई भी प्रोटीन बन रहा है, कोई भी प्रोटीन किसी भी कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए, वो बनेगा न्यूक्लियस में से. एंड द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज अंडरस्टैंड, इफ यू टेक आउट द न्यूक्लियस
of a cell, it results in cell death. The cell will die. The cell will not able to survive without nucleus. जब उसके पास न्यूक्लियस नहीं है, जब उसके पास क्रोमैटिन मटेरियल नहीं है, जब उसके पास बेसिकली डीएनए नहीं है, अपना ब्रेन ऑफ द सेल नहीं है, कंट्रोल कौन करेगा सेल को? एंड द सेल विल डाई. फर्स्ट न्यूक्लियस डिवाइड एंड देन द साइटोप्लाज्म डिवाइड्स. द डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस इज नोन एज कैरियोकाइनेसिस. बेसिकली ये जो कैरियो वर्ड है, दिस इज यूज फॉर न्यूक्लियस, एंड काइनेसिस वर्ड इज यूज फॉर डिविजन. The carrier word is used for nucleus. Of course, karyokinesis है तो nucleus की division है, तो इसमें सबसे important role कौन perform कर रहा है? Nucleus perform कर रहा है. जब nucleus उसको signal देगा, जब nucleus उसको instructions देगा, तभी यह karyokinesis होगी, तभी ही cell division का process है जो वो शुरू होगा. अगर nucleus नहीं कह रहा तो cell division भी नहीं होने वाली. And the division of the cell is known as cytokinesis. तो ये याद रखना है आपको कि cell division में सबसे पहले karyokinesis होती है, उसके बाद होती है cytokinesis. First this karyokinesis takes place and then it is followed by cytokinesis and then the cell division is complete. Okay, so that was all about the nucleus. Now let us read about cytoplasm. साइटोप्लाज्म शुरू करने से पहले लेट मी टेल यू वन थिंग. व्हेनेवर यू स्टेन अ सेल यू गेट थ्री रीजन्स. सिंपल माइक्रोस्कोप के अंदर या कंपाउंड माइक्रोस्कोप के अंदर किसी भी टाइप के सेल को जब हम स्टेन करते हैं तो हमें थ्री रीजन्स मिलते हैं. द डार्क स्टेन्ड सेंट्रल पार्ट, द लाइट स्टेन्ड 90% ऑफ सेलुलर रीजन, and at last the darkly stained boundaries. The darkly stained boundaries can be cell wall or the cell membrane. The light stained 90% part of the cell is the cytoplasm, and the darkly stained part, central part, is the nucleus. Now we are going to talk about the cytoplasm. Basically what the cytoplasm is, the cytoplasm is light stained 90% of the cellular region. Cytoplasm behaves as a medium for all the cellular organelles. सेलुलर ऑर्गेनेलीज के लिए ये एक मीडियम है. इट इज लिविंग एंड कंपोज्ड ऑफ ऑल द, बेसिकली इसमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स, majorly the salts
calcium salts, magnesium salts, etc. and water. Water is the main constituent of the cytoplasm, but the cytoplasm is composed in such a manner that it provides the tonicity to the cell. The composition of the cytoplasm provides the tonicity of to the cell, and it may vary from cell to cell, of an organism to organism. The composition of cytoplasm provides tonicity to the cell. Okay, jaise ek marine, for example, let me explain you that we are having two unicellular organisms. One is marine and the other is freshwater. जो मरीन है, मरीन मतलब सी एंड ओशन में जो रहता है, उसका साइटोप्लाज्म इस तरीके का होगा कि उसके लिए सी और ओशन का जो पानी है दैट इज आइसोटोनिक. जो ऑर्गेनिज्म फ्रेश वाटर में रह रहा है उसके लिए सी और ओशन का पानी क्या होगा, हाइपरटोनिक होगा. और इस ऑर्गेनिज्म के लिए जो फ्रेश वाटर होगा वो क्या होगा, हाइपोटोनिक होगा, जिसकी वजह से सेल स्वेल या श्रिंक कर जाएंगे. इन दिस वे टोनिसिटी ऑफ द सेल इज प्रोवाइडेड बाय द साइटोप्लाज्म एंड इट वेरीज फ्रॉम ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म. उसके बाद हमारा जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है ऑफ द साइटोप्लाज्म, द रोल ऑफ द साइटोप्लाज्म इज इट हेल्प्स in transportation of the substances throughout the cell and this is done by cyclosis. Now, what is a cyclosis? Cyclosis is the circular movement of the cytoplasm. Circular movement of cytoplasm across the cell. जैसे river flow करता रहता है, वैसे ये जो cytoplasm है, it show continuous movement inside the cell. And that indicates that cytoplasm is the living part. It helps in transportation. तो अभी जैसे कि blood, अगर कभी आपने सुना है कि blood loss होने की वजह से क्या हो जाता है, blood loss होने की वजह से किसी की death हो जाती है, क्यों हो जाती है? Because there is no medium for transportation of oxygen, carbon dioxide and other things inside a human body. तो वैसे ही cytoplasm है. Cytoplasm leakage can also result in cell death. Now one more and the last point about cytoplasm. In the dead cells like bark cell, cork cell and any other cells, there is no cytoplasm. Basically, there is no protoplasm. उसमें कोई भी टाइप का लिविंग मटीरियल नहीं होता है. There is no cytoplasm. In the dead cells like cork cells. एग्जाम्पल है जो डेड सेल की, दैट इज कॉर्क सेल. ओके ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वॉज ऑल अबाउट टूडेज टॉपिक. आई होप यू गॉट इट, यू अंडरस्टूड इट. थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड विजिट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर नोट्स. थैंक यू.